Hello students, so let's continue with the chapter number 11, Paths to Modernization. So far we have studied the introduction of the chapter, in which we have read that this chapter is basically about China and Japan, how the situation of both the countries, East Asian countries, changed in the 19th century. On one hand, where Japan has become a modern nation, on the other hand, China was facing the conditions of civil war. So now, first of all, we are going to focus on what are the contrasting details about both the countries. Dono countries mein physically kitna difference hai, ab hum us topic ke bare mein baat karenge. So, China and Japan present a marked physical contrast. This is very important line. This also includes a very important question, that is, discuss the marked physical contrast between China and Japan. So write this question in your notebook as well, and the answer we are going to discuss now. So China is a vast continental country that span many climatic zones. The core is dominated by three major river system. तो हमें पता है कि चाइना जो है वो बहुत ही बड़ी कंट्री है और उसका जो पूरा कोर है, अगर हम मैप में भी देखेंगे, इफ़ वी सी द मैप ऑल्सो, देन वी कैन सी दैट चाइना इज़ अ वेरी बिग कंट्री. चाइना की बहुत बड़ी कंट्री है और काफ़ी अलग अलग यहाँ पे क्लाइमेटिक जोन्स हैं. यहाँ पे जो मेजर जो कोर जोग्राफी है इसकी, दैट इंक्लूड्स थ्री रिवर सिस्टम, which includes the Yellow River, the Yangtze River, and which is the third longest river in the world, and the Pearl River, and large parts of the country is mountainous. So as you can see in the map as well, that China is such a big country, whereas Japan is a small island country. So this is the major difference, कि China जहाँ पर इतनी बड़ी country है और Japan क्या है, सिर्फ एक छोटा सा island है. Now first we are going to discuss all the details about China, and then we are going to discuss details about Japan, and with after studying both of them you can clearly differentiate between both these countries easily. So yes, the dominant ethnic group. Now first of all we are going to talk about the ethnicity and about the people of China. So jo dominant yahan pe ethnic group hai wo kaun sa hai, Han hai. Other hand, and the major language is used is Chinese. Chinese language major language है चाइना की, लेकिन उसके अलग अलग dialects हैं जो कि अलग अलग places पर use होते हैं. Especially अगर हम देखें यहाँ पर जो dialects हैं वो है Cantonese और Shanghainese, जो ज़्यादातर use होते हैं पूरे के पूरे चाइना में. Apart from these, people of different nationalities, जो दूसरी nationalities के जो लोग हैं who live in China include Uyghur, Hui, Manchu and Tibetan people. So these are, this basically is the kind of demography of China. Now very interesting is that now we are going to focus on the regional diversity in China. As we know that China is a very big country, so therefore regional diversity there is quite evident, and one of such regional diversity is evident in its food. So Chinese food reflects the regional diversity. This is also an important question, that how does Chinese food reflect the regional diversity. Write this question in your notes as well. So yes, so China ki jo regional diversity hai wo uska food se alag alag jagah, we will notice that in all the parts of China different types of cuisine is being eaten. And now we are going to discuss that. So first region is the southern or the Cantonese region, जहाँ पर जो cuisine है वो mostly as most overseas Chinese come from Canton area. This include dim sum, an assortment of pastries and dumplings. So जो southern China है जिसको Cantonese area भी बोलते हैं, वहाँ का जो famous food है वो कौन सा है, वहाँ पर dim sums हैं जो कि pastries और dumplings के साथ serve किए जाते हैं. Next, if we talk about next region is the north region, जहाँ पे wheat है वो staple food है, and then this is our second region. So first region is southern or Cantonese, second region is basically the northern region. Now the third region is the Shenzhou region, जहाँ पे कि हमें देखते कि because it is dominated by the Buddhist monks, so therefore यहाँ पे हमें ज़्यादातर जो food मिलता है, that is a lot of spicy food,
which has come from the Silk Route and the chilies of Portugal traders in the 15th century. So, ज़्यादातर जो हमें यहाँ पे food दिखता है, it is the spicy kind of food. And then fourth is the Eastern China, which eats both rice and wheat as their staple diet. So, these are the four kinds of dietary practices which actually shows the regional variations in China. तो ये हमें ये भी बताता है कि चाइना में regional diversity है, regional variation है, और ये भी बताता है कि चाइना इतना बड़ा है कि उसके अलग अलग directions में, अलग अलग parts में, अलग अलग types की cuisines बहुत famous है. Okay, now we are moving to the Japan. So अब हमने चाइना की बात कर ली, अब हम जापान की बात करेंगे. So Japan, by contrast, as opposed to China, that is a very big country, it is a string of island, and the four largest island of the Japan are Honshu, Kyushu, Shikoku and Hokkaido. So these are the four islands which are the main dominant island of Japan. और इसके अलावा Okinawa जो chain है वो इसकी southern part, जो इसका southern part है Japan का, वो confirm करता है Okinawa chain. Also, और जो Okinawa और Bahamas जो कि एक अमेरिका के आइलैंड है, उन दोनों का ही लैटिट्यूड जो एक्सटेंशन है वो सेम है. मोर देन 50% जो एरिया है वो आइलैंड, मेन जो आइलैंड का है वो माउंटेनियस रीजन है. और जापान में, एज वी ऑल हैव यू नो ऑल्सो हर्ड दैट, इट इज़ अ एक्टिव अर्थक्वेक जोन, वहाँ पे अर्थक्वेक बहुत ज़्यादा आते हैं, इसीलिए वहाँ पे जो घर भी बनते हैं वो उसी तरह से बनते हैं, सो दैट दे कैन ईजिली अडाप्ट एंड रीबिल्ड देयर हाउसेस इफ़ देयर इज़ एन अर्थक्वेक. सो द पॉपुलेशन इज़ लार्जली जापनीज, बट देर आर स्मॉल इनू माइनॉरिटी एंड कोरियन. सो इनू माइनॉरिटी इज़ बेसिकली द स्मॉल ट्राइबल पीपल हु लिव इन जापान. सो जापनीज वहाँ पे पीपल हैं, जो आसपास में जो छोटे छोटे आइलैंड हैं उनके ट्राइबल लोग रहते हैं, और साथ में कोरियंस भी रहते हैं, जो कि एज लेबरर्स उन्हें लाया गया था जब कोरिया के ऊपर जापान ने अपना कॉलोनाइजेशन किया था. बट हमें जापान का सबसे अलग जो क्वालिटी है वो ये है कि यहाँ पे जो ट्रेडिशन है एनिमल रियरिंग का, हमें उसका कोई भी सोर्स नहीं मिलता है. जब भी हम किसी भी एंशिएंट सोसाइटी के बारे में बात करते हैं, हम हमेशा देखते हैं कि वहाँ पे एनिमल रियरिंग और प्लांटेशन, एनिमल रियरिंग दोनों साइमल्टेनियसली एविडेंसेस मिलते हैं. बट इन केस ऑफ जापान देयर इज़ वेरी लेस, और वी कैन से नो एविडेंस, नो सच एविडेंस ऑफ एनिमल रियरिंग, बट देयर इज़ एविडेंस ऑफ द agriculture and especially rice. Rice is a staple crop and fish the major source of protein, which means fishing was prevalent and the rice cultivation was prevalent. Raw fish, which is sushi, which is a very famous dish which we also you know hear nowadays about sushi, it also has its various vegetarian variations as well. So sushi wahan ki jo main dish hai वो है, एंड इट इज़ बेसिकली अ रॉ फिश की डिश होती है ये. इट इज़ नाउ बिकम पॉपुलर डिश अराउंड द वर्ल्ड एज इट इज़ कंसीडर्ड वेरी हेल्दी, और इसे बहुत हेल्दी माना जाता है. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द जापान एंड चाइना. सो यह हमने पूरा एक्चुअली यहाँ पे जापान और चाइना दोनों का ही कॉन्ट्रास्टिंग जो डिटेल्स है वो पता चली यहाँ पे हमें, कि चाइना जो कि इतनी बड़ी कंट्री है कि वहाँ पे रीजनल वेरिएशन है, फूड वेरिएशन है, यू नो देर इज़ वेरिएशन ऑफ डायलेक्ट्स, एंड ऑन दी अदर हैंड इज़ द जापान जो कि छोटा सा आइलैंड है, और जहाँ पे हमें वी कैन ईजिली सी दैट द मेन फूड इज़ बेसिकली सुशी, एंड इट इज़ अ अर्थक्वेक जोन, और यहाँ पर ज़्यादातर जो 50% पॉपुलेशन है वो जापनीज़ है, एंड इट इज़ अ चेन ऑफ आइलैंड. सो दिस वॉज ऑल अबाउट जापान एंड चाइना, द इंट्रोडक्शन एंड देयर कॉन्ट्राडिक्टरी पर्सनैलिटी. नाउ मूविंग फर्दर टू चैप्टर, वी आर बेसिकली गोइंग टू फोकस ऑन द पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ जापान. So first of all, in this chapter, as you know that we are going to discuss two things about Japan and China. तो पहले हम जापान के बारे में पढ़ेंगे कि जापान what were the changes which led to its modernization, and later on in the chapter we will take the case of China. So let us start today with the history of Japan, the political system of Japan, and how it used to exist before the 19th century, and how it took the shape of modernization. तो हमेशा से ही जापान में एम्परर का रूल रहा है, और एम्परर पहले क्योटो थी उनकी कैपिटल, वहाँ से रूल करते थे 12th सेंचुरी के अराउंड. धीरे धीरे एम्परर्स ने अपनी पावर्स दे लूज टू द शोगुन. सो शोगुन्स वर बेसिकली द मिलिट्री कमांडर, कमांडर इन चीफ जो होते थे मिलिट्री के, दोज वर द शोगुन्स. एंड ऑल्दो देयर वॉज एम्परर, एम्परर होता था लेकिन पावर ज़्यादातर किसके हाथ में होती थी, द मिलिट्री कमांडर्स.
the military commanders of the Japan who were called as shoguns. But from 1603 to 1867, members of Tokugawa family held the position of shogun. So the major tribe that was basically dominating there was that of the Tokugawa. And further, we see that there was also influence of lords, which were known as daimyo in Japan. तो जापान में हम देखते हैं पहले शोगुन्स थे जो कि मिलिट्री कमांडर इन चीफ होते थे और daimyos होते थे लाइक ऑल दी अदर प्लेसेस लैंडलॉर्ड्स जो कि यहाँ पे डोमिनेट करते थे. तो शोगुन एक्सरसाइज पावर ओवर द डोमिनेंट लैंड ऑर्डरिंग देम टू स्टे एट कैपिटल इडो. सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो कैपिटल थी 12th सेंचुरी में वो क्योटो थी. देन इन द टोकुगावा टाइम इट शिफ्टेड टू इडो विच इज़ द मॉडर्न डे टोक्यो. जो कि आज कैपिटल है टोक्यो, वो उसका एंशियंट नेम क्या था, इडो. फॉर लॉन्ग पीरियड्स एंड दे वुड नॉट पोज अ थ्रेट. ही ऑल्सो कंट्रोल द मेजर सिटीज़ एंड माइंस. सो जो ज़्यादातर जो भी लीडर होते थे इनके, तो दे यूज टू कंट्रोल द माइंस एज वेल. मेजर सिटीज़ और माइंस को भी ज़्यादातर जो डाइमियो हैं वही कंट्रोल करते थे. उसके बाद आते हैं हमारे समुराइज. समुराइज आर बेसिकली द वॉरियर्स. द वॉरियर्स ऑफ जापान, दे वर नोन एज द समुराइज एंड दे वर ऑल्सो द रूलिंग एलीट्स एंड दे सर्व शोगुन्स एंड डाइमियोज बोथ. Now, this is the basic administrative structure. Now, we are basically going to talk about the changes that took place in the 16th century which led to the path towards the modernization for future. ऐसे तीन change हुए थे जापान में जिसकी वजह से आगे का जो path है modernization का, वो actually it laid the foundation for that. So, what were the three changes? पहला change ये था कि peasantry को disarm किया गया. पहले हर कोई अपने पास स्वॉर्ड रखता था, लेकिन 16th सेंचुरी ऑनवर्ड ये रूल लाया गया कि जो समुराइज है, जो वॉरियर्स है, वही अपने पास स्वॉर्ड रखेंगे. बिकॉज जब सबके पास स्वॉर्ड होती थी तो कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत ज़्यादा होती थी. सो इसलिए कॉन्फ्लिक्ट से बचने के लिए सारे जो पेजेंट्स हैं उनको डिसआर्म किया गया और ये राइट सिर्फ समुराय का था. सेकेंड वॉज दैट पीस को इंश्योर करने के लिए जो पूरा का पूरा एज वी हैव रेड कि ताकि पीस इंश्योर हो, फर्स्टली उनसे उनका सारा का सारा जो पीजेंट्री उसको डिसआर्म किया गया. नाउ सेकंड वाज दैट डाइमियो वर ऑर्डर्ड टू लिव इन द कैपिटल्स ऑफ देयर डोमेन ईच विद लार्ज डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी. नाउ ताकि जो कंट्रोल और डाइमियोज को और पावर दी जाए, ताकि वो अपनी एक उनको ये बोला गया कि आप अपनी कैपिटल सिटीज़ में रहेंगे, अपना आपका प्रॉपर एक एस्टेट होगा, आप उसकी कैपिटल सिटी में रहेंगे और वहीं पे आप अपना ऑटोनॉमस कंट्रोल होगा. आपका ऑटोनॉमी होगी तो इसका मतलब दे विल ट्राई टू इंक्रीज देयर रेंट बिकॉज दे हैड द राइट टू कलेक्ट द टैक्सेज एंड द लैंड एंड द रेवेन्यूज. तो अगर वो वहाँ पे ऑटोनॉमस होंगे तो उनके पास ही सारा जितना भी है रेवेन्यू, अगर प्रॉफिट इंक्रीज होगा तो उनके पास ही आएगा. देयरफॉर ऑटोनॉमी दी गई ताकि वहाँ पे डेवलपमेंट का पेस और फास्ट किया जाए. एंड देन थर्ड वॉज द लैंड सर्वेस. लैंड सर्वेस कैरी फॉरवर्ड किए गए विच आइडेंटिफाई ओनर्स एंड टैक्स पेयर एंड ग्रांटेड लैंड प्रोडक्टिविटी टू एंश्योर अ स्टेबल रेवेन्यू बेस. ताकि रेवेन्यू बेस स्टेबल रहे, इसलिए अकॉर्डिंग टू लैंड किसने जिसकी जितनी प्रोडक्टिविटी है उस हिसाब से वहाँ पर टैक्सेशन शुरू किया गया. सो दिस इज़ बेसिकली द बैकग्राउंड ऑफ जापान की वॉट वो फ्रॉम 16th सेंचुरी ऑनवर्ड्स किस तरह से चेंजेस हुए एंड हु वर द मेन एडमिनिस्ट्रेटिव बेस एंड द ऑफिशियल्स ऑफ द जापान. सो नाउ इन आर नेक्स्ट क्लास वी विल फर्दर रीड अबाउट वॉट वर द चेंजेस दैट टुक प्लेस इन जापान.